नर्क जाने का शॉर्टकट तरीका नहीं पता है आप सबको? कोई बात नहीं, मैं बताऊंगा आज आप सबको। टीवी सीरीज डार्क मीम पार्ट 2। आइए देखते हैं, बैठचंद मजा आएगा। इसके हाथ में तो गई प्लेज, इसमें बहुत कीमती चीज है। कीमती? इसमें हमारे सुखी दाम्पत्य जीवन का राज है। चंपक चाचा के स्माइल से कुछ समझ रहे हो? वही मैं सोचूं टप्पू को आज तक भाई बहन क्यों नहीं मिली। तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं। किस करो, चलो किस करो, जल्दी किस करो। सर मैं नहीं करूंगा। चलो करो, अरे चलो जल्दी किस करो, चलो मुंह बंद करो और दोनों। सीआईडी में यह सब कब से होने लगा, लेकिन तारिका इतनी फॉर्म में क्यों है? अब तो लगता है मुझे भी सीआईडी देखनी पड़ेगी। भिख मंगिया, क्या देख रहा है? हाँ, हलवा ही क्या?